हेलो माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रॉकिंग बंसू। आज हम ये मालिश का तेल बनाने वाले हैं घर पे। मैंने ये गार्लिक, अजवाइन और मेथी से बनाया है। विंटर के लिए बेस्ट रेसिपी है। इस रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखें। आई होप यू लाइक इट। और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे आपको हमारे न्यू वीडियो सबसे पहले देखने को मिल सके। चलो हम ये वाली रेसिपी स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट दिस रेसिपी। मैंने अजवाइन, मेथी और गार्लिक ले लिया है। मैंने ये इक्वल क्वांटिटी में लिया है अजवाइन और मेथी को। हम सबसे पहले अजवाइन डालेंगे, देन मेथी डालेंगे और फिर गार्लिक। 250 ml मस्टर्ड ऑयल। हम लोहे की कढ़ाई ले लेंगे। मैंने एक छोटी लोहे की कढ़ाई ली है और गैस ऑन कर लेंगे। गैस हमको स्लो ही रखना है। कढ़ाई में हम ऑयल डाल देंगे। मैं 250 ml ऑयल लिया है, मैं सारा ऑयल इसमें डाल रही हूँ। अब हम ऑयल में अजवाइन डाल देंगे, मेथी भी डाल देंगे। अब हम गार्लिक को मैश कर लेंगे। हमने गार्लिक लिया है, हम इसको किसी भी चीज़ की हेल्प से छोटे छोटे पीसों में से कर लेंगे। आप देख रहे हैं हमारा गार्लिक मैश हो गया है। अब हम इस गार्लिक को ऑयल में डाल देंगे। ऑयल देख सकते हैं आप, हमारा हल्का हल्का गर्म हो गया है, बबल्स बनना स्टार्ट हो गया है। हम इसको बस ऐसे ही बनने देंगे। 10 मिनट्स तक ऐसे ही रहने देंगे। हम कुछ भी ना इसको स्पून से हिलाएंगे, कुछ भी नहीं करना, हमको ऐसे ही रहने देना है इसे। 10 मिनट्स कंप्लीट हो गए हैं और ऑयल आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से गर्म हो गया है। हम इसको थोड़ा सा हिला देंगे ऑयल को। 20 मिनट पूरे हो गए हैं। आप देख सकते हैं हमारा ऑयल बन के रेडी हो गया है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और ऑयल को ठंडा होने देंगे। हम ऑयल को 30 मिनट्स ऐसे ही रखा रहने देंगे ठंडा होने के लिए। हमारा ऑयल ठंडा हो चुका है, जैसा आप देख रहे हैं पूरा ऑयल ठंडा हो गया है। अब हम इसे चलनी की सहायता से किसी में भी बर्तन में छान लेंगे। मैंने ये कांच का मग लिया है, मैं इसमें इस ऑयल को छान रही हूँ। आपको भी ऐसे ही करना है, यही रिपीट करना है। हमारा ऑयल छन चुका है, हमारा ऑयल बन के रेडी है, जैसे कि आप देख रहे हैं। आपकी बेबी की हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है। गार्लिक ऑयल है। आप 6 मंथ से 2 3 4 इयर्स तक के बेबी को यूज़ कर सकते हैं। नाक में ज़रूर डालें, 1 1 ड्रॉप। बेस्ट रेसिपी है, कभी जुकाम सर्दी नहीं होगा इससे। मस्ट बी ट्राई 1 टाइम। थैंक यू हमारे वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।